सुनो सुनो, आपको बोलना चाहता हूँ कि दाऊद एक भेड़ बकरियां चराता था और देखो वो परमेश्वर के संग था, एक चरवाहा था और पूरे परिवार उसे तुच्छ जानते थे, पर परमेश्वर की निगाह में वो हीरो था। And David was the hero in front of the God. He was striking for. परमेश्वर ने उसे रखा और उसे लड़ाया, युद्ध करवाया। And God sat him and fought a war. क्यों क्यों क्यों? Why it was happened? परमेश्वर चाहता है कि आपको फेस करवाए। Because God wants that you परमेश्वर चाहता है face. कि आज आप कौन सी आवाज को सुने। God wants that which voice you want to आज एक listen. आवाज आ रही है कि शायद आप बीमार हैं, आज एक आवाज आ रही है कि आपको कुछ नहीं हो सकता। A voice comes that you are a problem and nothing was happened with you. और शायद कह रहे हैं कि आज के बाद तेरी लाइफ खत्म है, तेरी लाइफ खत्म हो चुकी, डिस्ट्रॉय हो चुकी है। The voice comes that your life is destroyed तू after चल नहीं सकता, तू today. देखने जगह तू मां नहीं बन सकती, तू गर्भ नहीं धारण कर सकती, कुछ नहीं हो सकता। That you don't become anything, you don't become तू mother कैसे anything. आजाद नहीं सकता। मैं कह रहा हूँ वो आवाज है जो आपको आगे बढ़ने नहीं देना चाहती। It's a voice that don't pick you एक up. मेरे परमेश्वर की आवाज है जो आपको हर समय आगे बढ़ते हुए देखना चाहती है। यीशु मसीह के नाम में। It's a voice of God. आपकी तारीफ छोटी है। I say your glory is small.